एक कविता लिखी है कहीं दूर है एक छोटा सा पहाड उस पर है बड़ा सा एक बाग तुमसे मिलने जब मैं आऊंगा उस बाग का सबसे सुन्दर फूल आऊंगा जिस बाग के छोटे-छोटे फूलों में खोजाती है तित्लिया कभी सोजाती है उनकी नरम गोद में तो कभी मदोश गुन-गुनाती है कहानिया मैं उन मदोश तित्लियों को खोशता हूँ जिनको छिपा लेती है उन फूलों की पत्तिया मैं एक पता खोशता हूँ जिसके गाने हर रोज गुन-गुनाती है वो तित्लिया मैं जवाब कोशता हूँ और सवाल मुझे क्या मैं इसके काबिल नहीं ये ऐसी कोई जगाही नहीं क्या है ये बस सब एक ब्रह्म इन चोटे-चोटे फूलों में है एक और चोटा सा फूल सबसे अनुगा, सबसे सुन्दर नाजोग पत्यों वाला वो फूल है जैसे आस्मा में एक तारा कैई लाखो तारों के बीच सबसे तेज चमकने वाला मैं वो फूल खोशता हूँ काफी मशक्कत के बाद मिली मुझे एक दित्वी सो रही थी वहीं एक फूल मैं उठा कर उसको कड़ डाले मैंने सवाल है कहाँ वो फूल जो है सबसे सुन्दर इस बाग में है कहाँ वो फूल जिसके पीचे है ये सारा बवाल जिसके गाने नहीं गाता कोई आदे है कहाँ वो फूल आज मुझे बता दे मेरी दुन देखकर वो इतने में गभराकर बोली इस बड़े से बाग के बीचों बीच है एक चोटा सा मकान उस चोटे से मकान में है चोटा सा वो अनोका फूल मगर कुछ देर मुझे समझ नहीं आया ये डगर पता पूछा था मैंने उस अनोके फूल का उसने फड़ फड़ा कर बदा डाला पता तुम्हारे घर का झाला को बादी है उसके पूल